तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे न्यू वीडियो में। आज हमारे पास 38,67,000 रुपये हैं, जिनमें से हम ज़मीन खरीदने वाले हैं और कुछ ट्रैक्टर और कुछ मशीनें और खरीदते हैं। तो देखते हैं कि हमारा कितना खर्चा आता है। तो बने रहिए इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगे कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलो वीडियो देखो।